दोस्तों ये जो आप देख पा रहे हैं ये टीवीएस स्टार स्पोर्ट बाइक की क्रैंक है। क्रैंक को चैम्बर में लगाने का तरीका हम आपको बताते हैं। हेलो दोस्तों, मैं रवि प्रजापति आपका अपने यूट्यूब चैनल में स्वागत करता हूं। तो चलिए दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं। दोस्तों ये जो आप देख पा रहे हैं ये इसकी क्रैंक शाफ्ट की ओल्ड रोड है। ओल्ड रोड के अंदर की साइड से कट जाने के कारण क्रैंक में टन टन का साउंड सुनाई देता है। इस कंडीशन में हमें क्रैंक रोड को चेंज करना होता है। इसके बाद क्रैंक की फिटिंग करने का तरीका हम आपको बताते हैं। देखिए क्रैंक को हमें यहाँ पर इसके अंदर की साइड एडजस्ट करना होगा। क्रैंक को लगाने के लिए यहाँ पर ऐसे करके क्रैंक की हमें फिटिंग करनी होती है। देखिए ये वाला हिस्सा हमें इसका नीचे की साइड एडजस्ट करना होगा। इसके बाद हल्का चोट इस पर ऊपर की साइड से मारना होता है। ये देखिए दोस्तों क्रैंक की जो फिटिंग है वो यहाँ पर आ चुकी है। इसके बाद हल्का ऑयल क्रैंक के अंदर की साइड में डालना होगा। तो चलिए ऑयल को डालकर हम आपको दिखाते हैं। ये देखिए ऑयल काफ़ी अच्छी तरीके से डल चुका है और इसकी क्रैंक काफ़ी अच्छी तरीके से वर्क कर रही है। इसके बाद क्रैंक के ऊपर की साइड इसके चैम्बर को हमें एडजस्ट करना होता है। तो चलिए चैम्बर को लगाने का तरीका हम आपको बताते हैं। ये इसके ऊपर की साइड का चैम्बर दिया गया है। चैम्बर की फिटिंग हमें यहाँ पर करनी होगी। यहाँ पर फिटिंग करने के लिए एक पैकिंग को पहले हमें लगाना होगा और उसके बाद चैम्बर को लगाकर हम आपको दिखाते हैं। तो चलिए पैकिंग को लगाने का तरीका हम आपको बताते हैं। ये इसके चैम्बर का मेन पैकिंग दिया गया है। पैकिंग को हमें यहाँ पर ऐसे करके एडजस्ट करना होता है। पैकिंग को लगाने के लिए हल्का एनोबॉन्ड का हमें यूज करना होगा ताकि ऑयल लीकेजिंग की प्रॉब्लम न रहे। ये देखिए ये एनोबॉन्ड 696 है। इसकी सहायता से इसकी ऑयल लीकेजिंग की प्रॉब्लम को रोका जा सकता है। तो चलिए एनोबॉन्ड को लगाकर हम आपको दिखाते हैं। ये देखिए दोस्तों एनोबॉन्ड काफ़ी अच्छी तरीके से लग चुकी है। इसके बाद इसके ऊपर की साइड इसके पैकिंग को हमें एडजस्ट करना होगा। तो चलिए पैकिंग को लगाकर हम आपको दिखाते हैं। देखिए पैकिंग को हमें यहाँ पर ऐसे करके लगाना होता है। ये देखिए पैकिंग की जो फिटिंग है वो यहाँ पर आ चुकी है। इसके बाद इसके ऊपर की साइड इसके चैम्बर को हमें एडजस्ट करना होगा। तो चलिए चैम्बर को लगाने का तरीका हम आपको बताते हैं। ये देखिए ये इसके ऊपर की साइड का चैम्बर दिया गया है। चैम्बर को हमें यहाँ पर एडजस्ट करना होगा। देखिए ऐसे करके चैम्बर की हमें फिटिंग करनी होती है। देखिए चैम्बर की जो फिटिंग है वो काफ़ी अच्छी तरीके से आ चुकी है और जो इसकी किक है वो काफ़ी अच्छी तरीके से वर्क कर रही है। इसके बाद इसके सभी बोल्टों को हमें लगाना होगा और 8 नंबर की टी हैंडल की सहायता से काफ़ी अच्छी तरीके से टाइट करना होता है। ये देखिए ये इसके चैम्बर के बोल्ट दिए गए हैं। सभी बोल्टों को हमें यहाँ पर लगाना होगा और 8 नंबर की टी हैंडल की सहायता से काफ़ी अच्छी तरीके से टाइट करना होता है। तो चलिए बोल्टों को लगाकर हम आपको दिखाते हैं। ये देखिए दोस्तों बोल्टों की फिटिंग यहाँ पर आ चुकी है और ये जो आप देख पा रहे हैं ये इसके गियर सिलेक्टर का बोल्ट दिया गया है। इस बोल्ट को हमें यहाँ पर सिलेक्टर के अंदर की साइड एडजस्ट करना होता है और 10 नंबर की टी हैंडल की सहायता से इसे टाइट करना होगा। इसके बाद 10 नंबर की टी हैंडल की सहायता से इसके बोल्ट को हमें काफ़ी अच्छी तरीके से टाइट करना होता है। ये देखिए बोल्ट की फिटिंग आ चुकी है। इसके बाद 8 नंबर की हैंडल की सहायता से इसके सभी बोल्टों को हमें काफ़ी अच्छी तरीके से टाइट करना होगा।
ये देखिए दोस्तों सभी बोल्ट इसके काफ़ी अच्छी तरीके से टाइट हो चुके हैं। दोस्तों जो TVS स्टार स्पोर्ट बाइक के क्रैंक केस की फिटिंग का वीडियो था वो कंप्लीट हो चुका है। अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगा हो तो कृपया करके हमारे चैनल को लाइक शेयर कमेंट और सब्सक्राइब करना न भूलें और साथ ही बेल आइकन की घंटी वाला बटन जरूर दबाएं, जिससे आपको हमारी आने वाली सभी वीडियो की अपडेट मिलती रहे। थैंक्स फॉर वॉचिंग दिस वीडियो।